Hello बच्चों, let's read the question. A person starts coughing suddenly while swallowing some food. It could be due to improper movement of, यानी कि एक पर्सन जो है वो खाना को swallow करते समय एकदम से क्या करने लगता है, उसको खांसी आने लगती है. तो ये जो खांसी है ये किस ऑप्शंस में दिए गए कौन से ऑर्गन या कौन से डाइजेस्टिव सिस्टम के पार्ट के इम्प्रॉपर मूवमेंट की वजह से आई होगी. तो देखिए ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है, क्वेश्चन है. तो की कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा? डाइजेस्टिव सिस्टम इन ह्यूमन. तो देखिए जब भी हम फूड को स्वॉलो करते हैं हमारे फूड फूड पाइप और विंड पाइप दो पाइप्स होते हैं जिनका एक कॉमन यहाँ पर ओपनिंग होता है जो फर्दर बाइफरकेट होते हैं. मतलब ये शुरू एक कॉमन पॉइंट से होते हैं लेकिन बाद में बाइफरकेट हो जाते हैं. एक आपका ओसोफेगस हो जाता है तो वो नीचे की तरफ डाइजेस्टिव सिस्टम में जाता है और एक आपका ट्रैकिया बन करके आपका लंग्स तक जाता है. तो यहाँ पर ये जो कॉमन ओपनिंग प्रेजेंट होती है उसके एंट्रेंस पर यहाँ पर एक लीफ शेप का फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जो कि यहाँ पर इधर इस पूरे प्रोसेस में काम करता है. तो देखिए हमारे पास क्या है, फूड पाइप और विंड पाइप. विंड पाइप मतलब ट्रैकिया और फूड पाइप मतलब ओसोफेगस. तो देखिए ये जो हमारा विंड पाइप है इसके एंट्रेंस पर ये जो लैरिंग्स एक वॉइस बॉक्स है जिसे हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं, उस लैरिंग्स पे उस लैरिंग्स के एंड पे प्रेजेंट होता है और ये क्या करता है, एंट्रेंस को क्लोज करता है लैरिंग्स और ट्रैकिया के ड्यूरिंग द swallowing. तो हम क्या कह सकते हैं, अ लीफ लाइक flap covers the larynx and trachea during swallowing to avoid food entrance in trachea. और ये प्रेजेंट कहाँ होता है, ये प्रेजेंट होता है एट द एंड ऑफ ट्रैकिया. और देखिए इसका मूवमेंट कहाँ होता है, डाउनवर्ड मूवमेंट होता है. ये नीचे की तरफ मूव करता है इन्हें इन पाइप को कवर करने के लिए. सो इट शोज अ डाउनवर्ड मूवमेंट. और कभी हम जो मुंह है इसको काफी वाइड अगर हम खोलते हैं तो एक हैंगिंग स्ट्रक्चर सा दिखता है हमें. वो हमें बाहर से भी एक्सटर्नली भी ऑब्जर्वेबल है. तो वो जो हैंगिंग स्ट्रक्चर होता है वही हमारा एपिग्लॉटिस होता है. तो देखिए यहाँ पे वही चीज कही जा रही है कि स्वॉलोइंग के दौरान जो कफिंग होती है ये किस वजह से हुई होगी. हो सकता है कि वो जो पर्सन है वो बात कर रहा हो, बात करने के दौरान यहाँ पे क्या होता है, ये जो प्रॉपर क्लोजिंग है विंड पाइप की वो नहीं हो पाती है एपिग्लॉटिस के द्वारा, जिसकी वजह से यहाँ पर खांसी आ सकती है ड्यू टू फूड एंटरिंग द ट्रैकिया, जिससे इरिटेशन कॉज होगी. तो यहाँ पे आपका ऑप्शंस देख लेते हैं. पहला क्या है, नेक. नेक तो गलत हो जाएगा. और डायफ्राम, देखिए डायफ्राम भी आपका गलत है. टंग इज ऑल्सो द रॉन्ग आंसर. ये तो हमारा सेंसरी ऑर्गन टाइप ऑफ है, इससे हमें फ्लेवर्स और टेस्ट का पता चलता है. तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी एपिग्लॉटिस इज द राइट आंसर टू योर क्वेश्चन. इसी की इम्प्रॉपर क्लोजिंग की वजह से यहाँ पर ये कफिंग की प्रॉब्लम होती है ड्यूरिंग फूड swallowing. आंसर विल बी ऑप्शन डी. I hope you understood it well. Best of luck.